अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू अनदर व्लॉग वीडियो। आज का व्लॉग कल की निस्बत काफ़ी बेहतर है क्योंकि कल कश्मीर में पहली स्मोक पड़ी थी, इसलिए व्यू वो बन नहीं रहा था। इसलिए मैंने सोचा कि आज धूप है तो आज कुछ अच्छी सी जगह देख के आपको दिखा दी जाए। आज एक लड़का हमारे साथ मौजूद है, इसका नाम है कैसर मल्क। और ये क्या मेरा पोता है, इसके सोने के लिए पानी नहीं है, मुझे अपने घर जाना है। हम जा रहे हैं एक नीचे, इधर हमसे दूर एक जगह मैं आपको यहाँ से दिखा दूँ। हम यहाँ पे नीचे जा रहे हैं और इतना खासा काम नहीं है, लेकिन मैंने सोचा कि आपको दिखाना भी है कुछ नेचर वगैरह कश्मीर की कैसी है, तो इसलिए मैं इसके साथ जा रहा हूँ नीचे। तो क्लिप शॉर्ट से ही रखूँगा, इतने लंबे नहीं रखूँगा क्योंकि अभी नई नई व्लॉगिंग स्टार्ट की है तो आपको बोर तो करना नहीं चाह रहा। तो कोशिश करूँगा इससे भी अच्छी अच्छी वीडियो लगाता रहूँ। बस आप अपना प्यार बनाए रखिए। खुदा हाफिज़।